أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم میرا نام لائبہ اسرار ہے میں فیڈرل اردو یونیورسٹی سے جو ہے تعلق رکھتی ہوں اور آج ہمارے سامنے جو شخصیت بیٹھی ہیں ان کا میں بہت بہت شکر ادا کرنا چاہوں گی کہ انہوں نے اپنے بہت ہی قیمتی وقت میں سے ہمیں وقت دیا کہ جو ہے وہ ہمیں انٹرویو دے سکیں بیسکلی جن شخصیت کا میں آپ سے تعارف کروانا چاہوں گی ان شخصیت کے بارے میں لا تعداد جو ہے ان کی اچیومنٹس ہیں کہ میں اگر بتانے بیٹھوں تو شاید مجھے بہت وقت لگ جائے لیکن جو خاص خاص جو مجھے لگتا ہے تو میں آپ کو تھوڑا سا ان کے بارے میں بتانا چاہوں گی کہ ہمارے سامنے جو اس وقت بیٹھے ہیں وہ ہیں اسسٹنٹ پروفیسر ڈاکٹر محمد طلعت جن کا تعلق فیڈرل اردو یونیورسٹی آف ٹیچر آف فیڈرل اردو یونیورسٹی ٹیچرز ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ سے تعلق رکھتے ہیں اور انہوں نے پی ایچ ڈی کیا ہے یونیورسٹی سے پی ایچ ڈی ڈگری ہولڈر ہیں ماشاء اللہ سے جرمنی ٹرکی جو میں نے ان کا انٹروڈکشن دیکھا تو بہت سارا ہے لا تعداد ہے لیکن جو امپورٹنٹ امپورٹنٹ ہے وہ میں نے آپ کو بتایا سر آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے ہمیں ٹائم دیا جی میں شکریہ آپ کا بھی ادا کروں گا کیونکہ آپ نے موقع دیا ہے مجھے یہاں آنے کا کیونکہ اسٹوڈنٹس جو ہمیشہ جو ہے وہ ان کو انکریج کرنا چاہیے اور بڑے یعنی ایک پوٹینشیل اسٹوڈنٹس ہیں یہاں فیڈرل یونیورسٹی آف آرٹس سائنس اینڈ ٹیکنالوجی میں کیونکہ میرا ابھی میں جو زیادہ عرصہ نہیں ہوا یہاں پر لیکن میرے اچھے پروڈکٹیو ورک نظر آتا ہے اور جو ایسا ورک مجھے نظر آ رہا ہے جو اور کسی یونیورسٹیز میں نہیں ہے تو یہ بڑا اس مبارکباد کے مستحق ہے. اچھا تو میں چاہتی تھی کہ ہم جو ہے سر سے انٹرویو لیں. بیسکلی ہم نے آج اپنے انٹرویو کا جو بیسک ٹاپک رکھا جو ایم رکھا ہم چاہتے تھے کیونکہ ہمارا جو تعلق ہے وہ شعبہ اساتذہ سے ہم ٹیچر ایجوکیشن ہیں انشاءاللہ مستقبل کر کے تو ہم استاد ہیں ہی تو ہم نے سوچا کہ سر سے کچھ اس ریلیٹڈ جو ہے یا پھر اس ٹاپک سے لنک ہم کریں جو سر سے اور ہماری جو ہے جو نالج ہے اس کو بیس رکھتا ہو. تو میں نے سوچا کہ ہم جو ہے 2009 کی جو پالیسی ہے اور ایجوکیشن پالیسی جو ہے 2009 کی آج ہم سر سے اس کے بارے میں تھوڑی سی گفتگو کریں اور سر کے تھوڑے سے خیالات کو جانیں کہ سر کا اس بارے میں جو ہے کیا خیالات ہیں. تو سر آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ جو پالیسی ہے آپ کی اس کے بارے میں کیا انڈرسٹینڈنگ ہے, آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیا ہیں آپ کے خیال میں اس کے آبجیکٹیوز؟ دیکھیں پاکستان میں جتنی بھی پالیسیز بنی ہیں بدقسمتی سے ان میں کامیاب کوئی بھی نہیں ہو سکی اور اس کی سب سے بڑی جو وجہ ہے وہ پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہے. جس ملک میں پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہوتی ہے تو وہاں کوئی بھی پروڈکٹیو ورک جو ہے وہ قابل عمل نظر نہیں آتا. یہی وجہ ہے کہ اگر آپ دیکھیں 70-72 کی جو پالیسیز تھیں 72 کی بہت ہی اچھی پالیسی تھی لیکن امپلیمنٹیشن جو ہے کہیں نظر نہیں آتی اس کے بعد. اور اب ہم 2009 پہ بات کر رہے ہیں, پالیسیز تو اور بھی ہیں لیکن ہم کیونکہ ہمارا آپ کا جو آپ کا بنیادی سوال ہے 2009 کی پالیسی پہ تو میں یہ کہوں گا کہ 2009 میں جو 1998 کی جو پالیسیز تھیں اس میں تھوڑا سے ریزرویشن تھی کہ اس میں جو ہے مطلب لٹریسی ریس کو جو اتنا پروموٹ نہیں کرا گیا تھا اور ڈرا بیکٹ اور دوسری بہت سی چیزیں تھیں. تو 9 ستمبر 2009 کو ایک نئی پالیسی بنائی گئی اور جس میں کہ بہت ساری چیزیں تھیں, کچھ چیزیں میں آپ کو پوائنٹ بتاتا ہوں. سب سے پہلے اس میں بتائی گئی کہ لائف اسکل ڈیولپمنٹ کا پروگرام ہو. لائف اسکل ڈیولپمنٹ یہ کہ جو ہمارے اسٹوڈنٹس ہوں ان کو ٹیکنیکل نالج ہو, ہنر بھی ساتھ میں ہو ایجوکیشن کے ساتھ کیونکہ ورلڈ کی ڈیمانڈ ہے. دوسری چیز یہ تھی کہ 11 اور جو 12ویں کلاسیں 11ویں اور 12ویں کلاسیں اس کو مرج کر دیا جائے اور ایک نیا تصور آیا تھا ہائر سیکنڈری ایجوکیشن. پھر ایک اور چیز انہوں نے بتائی تھی کہ 60% کا جو ہمارا بجٹ ہے وہ 2015 تک اس پہ خرچ کیا جائے گا جو ہمارے اخراجات. اس کے بعد ایک اور چیز انہوں نے بتائی تھی کہ ہمارا جو کیریئر کاؤنسلنگ ہے اس کا ایک شعبہ ہو اور کیریئر کاؤنسلنگ جو ہے وہ ہائر سیکنڈری یا سیکنڈری لیول پہ ہو تاکہ بچوں کو ان کو پروفیشن کو سلیکٹ کرنے میں آسانی ہو اور اپنے ٹیلنٹ اور اپنے اسکلس کے مطابق وہ پروفیشن کے اندر, کیونکہ ہمارے یہاں پتہ ہے کہ رائٹ پروفیشن جو ہے وہ سلیکشن نہیں ہوتی. عام طور پہ پیرنٹس کہتے ہیں رشتے دار کہتے ہیں ڈاکٹر بننا ہے انجینئر بننا, لیکن بچے کی جو اپنی خواہش ہوتی ہے اپنی اوپینین جس میں کہ اس کی اسکل بھی نظر آتی ہے تو اس کو میرے خیال سے پریفرنس دینی چاہیے. پھر ایک چیز اس میں بتائی تھی کہ اساتذہ کرام کی تعلیم کو پروموٹ کیا جائے, یعنی جو بیسک جو ان کا جو ریکوائرمنٹ ہے اس کو یعنی بڑھایا جائے.
आपको याद हो, शायद आपने पढ़ा होगा यकीनन, आप ज़ाहिर बात है आपको आपके उससे बाहर है ये, लेकिन ये है कि पहले होता था सी टी और पी टी सी वगैरह जो होते थे मैट्रिक लेवल पे, इंटर लेवल पे, फिर बी एड होता था ग्रेजुएशन लेवल पे। तो अब ये दोनों चीज़ें ख़त्म, सी टी और पी टी सी तो ख़त्म कर दिया गया, और अब बी एड, बी एस सी बी एड नज़र आते हैं आपको स्कूलों में। इसका मतलब है टीचर एजुकेशन बड़ी है, एम एड भी हैं। तो ये एक इसमें उन्होंने रखा था पहलू। फिर दूसरी चीज़ ये थी कि प्री सर्विस और पोस्ट सर्विस ट्रेनिंग का बंदोबस्त किया, यानी असातिज़ा को जब हायर किया जाता है रिक्रूटमेंट के बाद, उनको जो है सबसे पहले जॉब में जाने से पहले ट्रेनिंग का हिस्सा रखा जाएगा, ताकि वो पता लगे कि उनको कुछ बुनियादी जो मालूमात होनी चाहिए, ज़रूरी है ना कि जॉब करने के लिए। उसके बाद जब वो जॉब पर आ जाते हैं तो जैसे जैसे टाइम हो दुनिया की रिक्वायरमेंट के मुताबिक उसको जो है अपनी स्किल बढ़ा सकते हो, तो उसी हिसाब से ट्रेनिंग का बंदोबस्त रखा गया था इसमें। फिर एक अर्ली चाइल्ड डेवलपमेंट का तस्वीर बड़ा इम्पोर्टेंट था उसमें, और आज भी हम देखें बड़ा फाल नज़र आता है कराची यूनिवर्सिटी और दूसरी जगह। यूनिवर्सल प्राइमरी तालीम पे बहुत फोकस करा गया था। यूनिवर्सल से मुराद ये है कि प्राइमरी तालीम जो है वो सब के लिए लाजमी करार दी, और ये कहा था, एक इसमें एक ये भी पॉइंट था कि 2015 तक तमाम के तमाम बच्चे, यानी फीमेल और मेल जो भी हैं, लड़के लड़कियां, उनको जो है 2015 तक लाजमी तौर पर प्राइमरी स्कूल में लाया जाएगा। एक चीज़ ये भी थी, ड्रॉप रेट जो है इसको जो है सही करा जाएगा, ड्रॉप रेट जो है, क्योंकि ड्रॉप रेट से मुराद ये है कि बच्चे जो है पढ़ते पढ़ते एकदम आउट हो गए, एजुकेशन छोड़ दी। लड़कियों का मसला है कि उनकी शादियाँ हुई नहीं, वो चली गई छोड़ के। तो हमें ऐसी बुनियादी इकदाम करने की ज़रूरत है जिसमें कि ड्रॉप जो रेशो वो कम हो, स्टूडेंट्स को ऐसी हम अट्रैक्शन दें कि उनको छोड़ना ना पड़े। अगर कोई फाइनेंशियली प्रॉब्लम है, फैमिली प्रॉब्लम है, उनको बाकायदा काउंसलिंग के ज़रिए जो इसमें रखा गया था, काउंसलिंग गाइडेंस को उसको रखा गया था कि हम बराबर उनको प्रॉपर गाइडलाइन देते रहें इसकी। फिर ये था कि इसमें कि एक चीज़ ये थी कि 2015 तक के जितने स्कूल्स हैं प्राइमरी स्कूल को अपग्रेड कर दिया जाए, ये भी एक बड़ा, और भी इसमें दो चार पॉइंट्स हैं लेकिन ये सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट्स। अच्छा सर, ये जो आप पॉलिसी की में कह रहे हैं कि काउंसलिंग की जाए जो नहीं पढ़ते, हमारी पॉलिसी में ये था कि जो हमारी वो हैं, जो हमारे बच्चे हैं उनको ख़ास तौर पे जो है उनको देना है, ये लीगल है पॉलिसी के अंदर था। तो आप आपको क्या लगता है कि जो जो आज के जो हमारा जो मौजूदा माशरा है उसके अंदर हमारे बेसिक जो बच्चों को लीगल उन्होंने दिया हुआ है कि बच्चे को पढ़ाना है लाजमी, लेकिन उसके बावजूद पेरेंट्स नहीं भेजते, या तो उनकी, या तो कौमी जो उनकी ज़हनियत है वो इस तरह मेरे ख्याल से बहुत पस्ती का शिकार हो चुकी है, या फिर क्या वजह है जो आपको लगता है कि वो क्यों नहीं भेजते, और अगर वो क्यों नहीं भेजते तो उन्हें किस तरीके से हम उनकी काउंसलिंग करें? देखिए, बात ये होती है कि जब तक आप प्रॉपर काउंसलिंग की ज़रूरत है पेरेंट्स को भी, और पेरेंट्स की काउंसलिंग के लिए सबसे बड़ी चीज़ है ख़ानदानी जो है ना, उनका पस मंज़र जानना ज़रूरी है। अगर आप ख़ानदानी पस मंज़र जानते हैं उनको, तो फिर उसी हिसाब से आप उनको गाइडलाइन देंगे। बस जो होता है कि गरीब होता है ख़ानदान, लेकिन उनमें तालीम का रुझान होता है, यही वजह है कि बच्चे जो हैं वहाँ पढ़ते हैं गुरबत के बावजूद। लेकिन बाज ऐसे घराने हैं जो कि पैसा बहुत है, कारोबारी हैं, सरमाएदार हैं, जागीरदार हैं, वडेरे हैं, लेकिन वो अपने बच्चों को नहीं पढ़ाना चाहते, वो कहते हैं हमें ज़रूरत ही नहीं, हमारे पास इतना पैसा है। तो सबसे पहले आपको उनका ये ज़हनी जो ये एक मैं ये कहूँगा फिटना ही कहूँगा मैं इसको, इसको निकालना होगा। आपने प्रॉपर गांव देहातों में बड़ी अहम चीज़ है, आपने काउंसलिंग का बंदोबस्त करें, वहाँ पर एक कैंप लगाएं, मेरी अपनी राय है, उन सबको मधु करें, रिफ्रेशमेंट भी रखें उनके लिए, अट्रैक्शन पैदा करें उसमें। जब अट्रैक्शन होगी तो उनको फिर आपको ख्याल होगा कि भाई, उनको ख़ुद को ख्याल होगा कि हम यहाँ आके बैठे हैं तो हमारी एक अखलाकी ज़िम्मेदारी क्या है, मुल्क की ज़िम्मेदारी क्या है। पैसा तो नहीं है, पैसा किसी वक्त भी ख़त्म हो सकता है, सैलाब हो गया, पैसे में सारा बह गया, पता लगा रोड पर आ गए, करोड़ों अरबपति लोग रोड पर आ गए दुनिया में ऐसे ऐसे। जब मैं आपको बताऊँ 1947 में हिजरत हुई, बड़े बड़े लोग थे, हवेलियाँ थी, बड़े बड़े मोटर कार और आपके खेत और दसियों उनके पास, यानी कोई कमी नहीं थी, लेकिन बिल्कुल यानी जब यहाँ आए तो बिल्कुल ख़त्म थे, कुछ भी नहीं था। जिनके पास एजुकेशन थी उन्होंने अपना मकाम बना लिया। तो एजुकेशन इसलिए बहुत ज़रूरी है, आपके पास
रहनी चाहिए, पैसे का कोई भरोसा नहीं होता, ना ये इन्वायरमेंट जो होता है इसका ही भरोसा, तो काउंसलिंग की ज़रूरत है उनको। वही वाली बात ना सर, कि अवेयरनेस बार बार आप दें, जो आपका एक पर्सनल जो आपका एक एम है कि आप लोगों को काउंसलिंग बार बार करते रहें। खैर अच्छा सर, आपको क्या लगता है कि ये जो पॉलिसी है, ये जो हमारी एजुकेशन की जो क्वालिटी है, इस पॉलिसी के अंदर क्या मकासद है कि हम जो एजुकेशन की क्वालिटी है उसको जो है मुल्क के अंदर किस तरीके से लेकर आएँ? पहली बात तो मैं कहूँगा कि इसमें 2009 की जो पॉलिसी थी, इसमें जो चीज़ रखी गई बड़े इम्प्लीमेंटेशन नज़र आ रही है फर्स्ट टाइम पाकिस्तान में। इससे पहले पाकिस्तान में कभी मैंने नहीं देखा कि पॉलिसीज़ को इतना ज़्यादा सक्सेसफुल होता हुआ। और उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि कुछ एटमोसफेयर ऐसा है, कुछ ग्लोबल जो हमारे चेंज आ रहा है, हमारा ग्लोबल चेंज हमारे पर बराह रास्त असर कर रहा है। हम आज जो एजुकेशन हासिल कर रहे हैं ना, हम दुनिया से किसी भी मायने में पीछे नहीं है एजुकेशन के लिहाज से। हमारे यहाँ वही हो रहा है जो दुनिया में हो रहा है। बदकिस्मती करप्शन और अनस्टेबिलिटी की वजह से ये सब कुछ हो रहा है। टैलेंटेड स्टूडेंट हमारे, यही आम स्टूडेंट बाहर जाके क्यों कारनामे अंजाम दे रहे हैं? डफर से डफर स्टूडेंट पाकिस्तान में, जब पाकिस्तान में यहाँ पढ़ता है डफर होता है, लेकिन जब कनाडा, अमेरिका या किसी जगह जाता है वही बिल्कुल एक एवरेज स्टूडेंट, एक बड़ा अच्छा स्टूडेंट बन जाता है। एटमोसफेयर ऐसा है, वहाँ का पढ़ाने का अंदाज़ ऐसा है। हमारे यहाँ थोड़ा सा इस चीज़ में कमी है, और तो बड़ा अच्छा नज़र आ रहा है। देखें, इसमें मैं आपको बताऊँ, 2009 की जो पॉलिसी है उसमें मेरिट का जो टेस्ट था अब आम कर दिया गया। अब आप जो है बगैर गेट सब्जेक्ट के नहीं अपेयर हो सकते, है ना, वो लाजमी कर दिया गया है। तो एक इम्प्लीमेंटेशन नज़र आ रहा है। कैरियर काउंसलिंग का बाकायदा डिपार्टमेंट अब बनाया जा रहा है यूनिवर्सिटीज़ में, इसका मतलब इम्प्लीमेंटेशन नज़र आ रही है। जॉब एक्ट आगे गया है और आपका जो लिटरेसी रेट जो था वो भी इम्प्रूव हुआ है। तो बुनियादी तौर पर मैं कहता हूँ सक्सेसफुल है, और इस पॉलिसी को मैं कहूँगा मेरी अपनी नज़र में इम्प्लीमेंटेशन तो नज़र आ रही है। अच्छा सर, आपको ये बताएं कि इस पॉलिसी के अंदर जो रूरल एरियाज, जो हमारे एरियाज है, उसके अंदर जो गर्ल्स की जो खासकर जो एजुकेशन था, इस इशू के ऊपर किस तरीके से एड्रेस किया गया? इसमें आपका पर्सपेक्टिव या आपका पॉइंट ऑफ व्यू क्या है? इस पॉलिसी में जो वाज़ेह तौर पे एक चीज़ बताई गई थी कि गर्ल्स और बॉयज़ को जो हमें खींच के लेके आना है प्राइमरी, और उन प्राइमरी एजुकेशन का आम करने का मकसद ये था कि पढ़ाई का रुझान बढ़े। इवन कि अगर कोई नई भी आगे पढ़े तो उससे बेसिक नॉलेज तो हो ना, लिखना पढ़ना तो आता हो। लेकिन मैं तो ये समझता हूँ गर्ल्स को सबसे आगे, आज के दौर में अगर हम गर्ल्स को देखते हैं तो बॉयज़ से आगे तो गर्ल्स जा रही हैं। कराची यूनिवर्सिटी को देख लें, फेडरल उर्दू यूनिवर्सिटी में हैरान हो गया। मैंने ग्रेजुएशन की थी जिस ज़माने में, तो मैंने यहाँ देखा था कि यहाँ पर गर्ल्स जो 2, 4, 5 नज़र आती थी, या जो नज़र आती थी वो बिल्कुल ऐसी थी कि उनको कोई इतना ज़्यादा एजुकेशनल बैकग्राउंड भी नज़र नहीं आता। लेकिन मैं तो कमाल के स्टूडेंट देख रहा हूँ, गर्ल्स स्टूडेंट्स को तो मैं कमाल, यानी बाकमाल गर्ल्स स्टूडेंट्स मैंने देखी, बहुत प्रोग्राम। आप खुद देख लें ना, आप जो ये कर रही हैं कहीं भी यूनिवर्सिटीज़ में इतना ज़्यादा नहीं है, लेकिन आप एक अच्छा काम लेके आगे चल रही हैं, तो नज़र आ रहा है मुझे ये चीज़। अच्छा सर, मुझे एक बात बताएं कि हमारी जो टीचर्स की जो ट्रेनिंग है, वो आपको क्या लगता है कि वो जो इस पॉलिसी के अंदर जो टीचर की ट्रेनिंग है वो किस तरीके से की गई, या वो किन जो ज़राए हैं किस तरीके से की गई, या किन चीज़ की अंडर की गई, मींस उनमें मेजरिंग क्या थी? देखिए, टीचर ट्रेनिंग के जो बुनियादी मकसद होता है कि हमें सब, पहली तो मैंने आपसे कहा था प्री जो इसमें रखा गया था ना, तो प्री से मुराद ये है कि आप जाते हैं और आपको आने से जाने से पहले पता होना चाहिए, इसका एनवायरनमेंट पता होना चाहिए, टीचिंग क्या होती है, वहाँ का पढ़ाने का अंदाज़ क्या है, स्टूडेंट्स को कैसे लेके चला जाता है, और डिपार्टमेंट की रिक्वायरमेंट क्या है, डिपार्टमेंट को कैसे फॉलो किया जाता है। उसके बाद जो हमारी पोस्ट जो ट्रेनिंग होती है, जो हमारी जॉब के बाद होती है, दरअसल वो डिपेंड करती है कि हमारे जो एनवायरनमेंट कंडीशन क्या है। मैं उसकी एक आपको मिसाल दूंगा कि जब इंफॉर्मेशन IT की जो टेक्नोलॉजी हमारे पास आई, जो इन्फॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का दौर आया, तो हमारे टीचर तो नहीं जानते थे कि कंप्यूटर कैसे चलाया जाता है, हमारे पास कंप्यूटराइज टीचिंग कैसे होती है, तो उसके लिए ट्रेनिंग लाजमी हो गई, कोर्सेज कराए गए स्टूडेंट्स को, जाहिर बात है स्टूडेंट्स को कराए गए तो वो आगे जाने वाले टीचर्स बनेंगे, और जो टीचर थे इन सर्विस उनको हमें अपडेट करा गया, बेसिक उनको नॉलेज दी गई, क्योंकि कंप्यूटर के बगैर तो बेसिक, यानी हमारी जो अब टीचिंग का तस्वीर ही नहीं है, ये एक बुनियादी थी। दूसरी चीज़ है, दुनिया में जो चेंज आ रहा है ना उसके मुताबिक हमें ट्रेनिंग वर्कशॉप करानी पड़ती, लेटेस्ट हर नया दिन एक लेटेस्ट नई चीज़ इन्वेंट हो रही है,
और टीचिंग में इनोवेशन आ रहा है, तो हमें लाजमी बात है हमें वर्ल्ड से कंपेयर करना है। अगर हम पीछे हैं तो ठीक है, लेकिन हम इतने पीछे भी नहीं रहना चाहते कि हम अपने टीचर्स को जो है उनके मुताबिक नहीं ला सकें। पीछे हम नहीं हैं, हमारा सिर्फ जो बदकिस्मती है कि हमारा पॉलिटिकल जो सियासी निज़ाम है वो इतना अच्छा नहीं है, जिसकी वजह से। अच्छा सर, इन योर पॉइंट ऑफ व्यू, इन योर ओन पर्सपेक्टिव, आपको क्या लगता है, व्हाट डू यू थिंक कि दिस पॉलिसी हैज़ बीन रियली सक्सेसफुल इन अचीविंग इट्स गोल, कि इस पॉलिसी ने जो अपने गोल सेट किया था वो इसमें कामयाब ठहरी कि वो अपने गोल जो उसने दिए वो उसको हासिल कर सके, आपको लगता है क्या ये? देखिए, पहली चीज़ तो मैं आपको ये बताऊँ कि जितनी पॉलिसीज पाकिस्तान में बनी वो इतनी ज़्यादा सक्सेसफुल नहीं है ना, इतनी ज़्यादा कामयाब भी नहीं हुई, इम्प्लीमेंट ही नहीं हो सका, बास पॉलिसी तो चल ही नहीं सकी आगे। लेकिन 2009 देखता हूँ मैं, अगर मैं उसको मैं आज के दौर पे रखता हूँ तो काफ़ी कामयाब नज़र आती है, अगर पूरी तरह नहीं तो एक पार्शली तो कामयाबी नज़र आती है। देखिए, मैंने आपकी मिसाल बताई टीचर टीचिंग टेस्ट पे, जो आपका गैर सब्जेक्ट टेस्ट है उसके बगैर आप जो है हायर नहीं हो सकती, या आपकी आप यहाँ पर हायर नहीं हो सकते किसी भी रिक्रूटमेंट पोजिशन पर, तो ये एक सक्सेसफुल है। फिर गर्ल्स आ गई हैं, लिटरेसी रेट ऊपर जा रहा है, और ट्रेनिंग का बंदोबस्त वर्कशॉप नज़र आ रही है, तो मैं कहता हूँ कि काफ़ी मुझे इसमें कामयाबी नज़र आ रही है काफ़ी। अच्छा सर, आपने इतना कुछ बताया, अब थोड़ा सा हम इसको आखिर की तरफ लेके चलते हैं। अब मैं आपसे जो एक आखिर में जो मेरे दिमाग में कब से एक सवाल घूम रहा है, मैंने कहा मैं आपसे पूछूं, आपको क्या लगता है कि जो हमारी 2009 की पॉलिसी है वो जो है हमने जो है क्या क्या इससे सीखा 2009 की, और अगर जो हमने इससे सीखा है वो आपको लगता है कि हमारे मुल्क में जो आने वाली जो पॉलिसीज़ हैं जो मुस्तकबिल में फ्यूचर में आएंगी वो क्या सीख सकती है हमारी 2009 की पॉलिसीज़ से, आपको क्या लगता है कि वो हमारी 2009 की पॉलिसी फ्यूचर पॉलिसीज़ को क्या सिखाएगी? देखिए, 2009 की जो पॉलिसी है ना वो वक्त के आहन कहेंगे ना, जिसे हम हांग कहेंगे उससे आप लफ्ज के, वो अगर कहें तो काफ़ी यानी कम्पीट करती हुई नज़र आती है दूसरे वर्ल्ड से। जो चीज़ें उसमें रखी गई थी काफ़ी उसमें कामयाबी नज़र आ रही है, अभी तक तो मैं देख रहा हूँ वो चीज़ें नज़र आ रही हैं। आने वाली पॉलिसीज में यही है कि वक्त का ख्याल रखना पड़ेगा, ट्रेनिंग का ख्याल करना पड़ेगा, टीचर्स ट्रेनिंग का, फिर ये भी ख्याल करना पड़ेगा कि दुनिया में जो चेंज आ रही है एजुकेशन में उसको हम कैसे यहाँ इम्प्लीमेंट कर सकते हैं, हमारे टीचर्स जो हैं उनको हम किस तरह जो है अपर पोजिशन पर ला सकते हैं, जो बुनियादी हमारा जो तस्वुर है टीचिंग का उसमें क्या चेंज आ रहा है, हम उसको टीचर्स को कैसे मोटिवेट कर सकते हैं, और टेक्नोलॉजी का जो इन्फ्लुएंस है टीचिंग पे उसको हम किस तरह जो है बेहतर बना सकते हैं, किस तरह फाइनेंशियल रिसोर्सेज को हम आगे बढ़ा सकते हैं। मेरे ख्याल से आने वाले वक्त अच्छा होगा पाकिस्तान के लिए, और अच्छा हो रहा है, और जिस तरह पॉलिसीज़ बनती रही हैं माजी में नाकाम भी हुई हैं, और 2009 तो काफ़ी कामयाब नज़र आती है, और मैं समझता हूँ आने वाले दौर में पॉलिसीज यकीनी तौर पे कामयाब होना चाहिए, मेरा अपना ख्याल। आपकी तमाम जवाब बात को सुन के मुझे लगा सर कि जो पॉलिसी मैंने चूज़ की 2009 जो लेटेस्ट है मुझे लगता है कि मेरे लिहाज से बहुत सक्सेसफुल रही, और सर का भी मानना यही है कि जो 2009 की पॉलिसी है जो उसकी इम्प्लीमेंटेशन का जो हमें सोर्स नज़र आया है वो पुरानी पॉलिसी जैसे 1992 की पॉलिसी है 1997 की पॉलिसी तो उसमें नज़र नहीं आया, तो मेरा भी पॉइंट ऑफ व्यू यही है। खैर, मुझे लगता है मैं कामयाब ठहरी 2009 की पॉलिसी लेने में। खैर सर, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आपका और आपने यूनिवर्सिटी का मैं बड़ा शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने मुझे मौका दिया, और मैं समझता हूँ जो स्टूडेंट्स हैं इनका इस वर्क को इनक्रेज करना चाहिए, और ये चीज़ मैं देख रहा हूँ अच्छी चीज़ नज़र आ रही है, और आगे आने वाला वक्त जो है आप लोगों का है, और मेरी दुआ है कि आप बहुत आगे जाएँ और मुल्क और कौम का नाम रोशन करें, अपने वालदेन के लिए तस्कीन का बाइस बने, ज़रिया बने। थैंक यू सर, आमीन आमीन, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अच्छा, हम यहाँ पर जो अपने इस इंटरव्यू को जो है ख़त्म करते हैं, लेकिन हम सर का बहुत बहुत शुक्र दोबारा से मैं सर का, सर रियली आई एम रियली थैंकफुल टू यू दैट यू गिव योर प्रेशियस टाइम टू मी, और उम्मीद है कि सर ने जो क्वेश्चंस दिए हैं और या फिर जो अवेयरनेस हमने इस पॉलिसी 2009 की जो है इसके बारे में जो आप लोग को देने की कोशिश की वो आप लोग को समझ आई होगी और आप उससे भरपूर फ़ायदा उठाएंगे। सो यहाँ पर अपनी पॉलिसी को ख़त्म करते हैं, थैंक यू सो मच, अल्लाह हाफ़िज़।